भारी नाम बता दो, मेरा भारी नाम बता दो, बहुत भारी है। आपके साथ इंटरव्यू करना बाकी था, वो कर लिया। जब इंडिया ने वर्ल्ड कप उठाया तब तो यार मैं मतलब वो देखने में ज्यादा मजा आता है देन उस दिन काम करने में। आप 15 अगस्त को 3-2 देख सकते हो, वहाँ मुलाकात हो जाएगी। वो तो बिल्कुल है, that goes without saying, 3-2 नहीं देखी मेरी लाइफ में। I तो remember every dialogue. Don't make me say कि साक्षी आई नहीं। ऐसा तो नहीं होगा। Hi everyone, welcome to yet another episode of Spill the Beans on CNN News 18. As you can clearly see, I'm very excited because joining me today is a very special guest with a very bhari naam and a very bhari kaam. If I start introducing him, it's gonna Hi, be John. So he has introduced himself. Bhari naam bata do, mera bhari naam bata do, bahut bhari hai ye. अपार शक्ति खुराना, लेडीज एंड जेंटलमैन, मैंने कैसे इंट्रोड्यूस करूं, लिस्ट इतनी लंबी है कामों की। अपार, फर्स्ट ऑफ ऑल कांग्रेचुलेशंस फॉर IFFM, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, दैट्स गोना बी अ लिटिल डिफिकल्ट फॉर मी एंड अ ट्रिकी वन आल्सो। बर्लिन इज गोना गेट अ प्रीमियर ओवर देयर, हाउ एक्साइटेड आर यू? मोर देन एक्साइटेड यार, आई थिंक जो अभी तक हमें फीडबैक मिला है एट LA फिल्म फेस्टिवल, लंदन फिल्म फेस्टिवल, शिकागो फिल्म फेस्टिवल, मामी, most of the major festivals we have covered, and touchwood, everybody gave a lot of love and blessings to the film, and now we are reaching Melbourne and we are also all set to release a film in a couple of months. Yeah. So Par, you are the person who's going to crack the case in this particular film. Tell us more about the role that you will be playing and what should the audience be expecting from it? Yeah, you know, cracking the case is one thing, but cracking it through the sign language, I think that's something which was very, very different. And that's what excited me the most when I heard the script and learning the sign language and doing that give and take with Ishfaq, or first of all, doing workshops with the writer director, Atul Sabarwal. I think all of this in totality made this film for me one of the most exciting experiences. You know, मिलती है हर 3 महीने बाद एक आप एक अलग दुनिया में पहुंच जाते हैं. That's what excites you as an actor. I think ये जो film है that really defines those statements जो अलग अलग actors अलग अलग जगहों पे अलग अलग time पे अलग अलग point of career पे ये जो statement देते हैं ना कि what is the most exciting thing about becoming an actor, and we say यार you get to live so many lives. So this is a role which really defines it. And we have seen you playing so many characters in rest of the movies. How this one which you are going to play in Berlin is going to be more challenging and more different than the other parts that you have played in the past? Yaar, majorly to yahi hai ki agar ye jo sign language hai, maine isse pehle bahut sare dialects pakde hain, be it, you know, Dangal mein, Haryanvi, Lukka Chuppi mein ek MP, you know, खड़ी बोली का एक यू नो इस्तेमाल हुआ था. सो आप जब पति पत्नी रो देखते हैं तो एक टिपिकल लखनऊ कलोकियल लैंग्वेज आपने पकड़ी. सो आई मीन एंड देन यू नो आई डिड अ फिल्म फॉर हॉटस्टार कॉल्ड कानपुरिये, वहां पे कानपुर का लहजा पकड़ा. सो देन आई डिड अ फिल्म कॉल्ड स्ट्रीट डांसर विद वरुण, वहां पे यू हैव टू प्ले पंजाबी सरदार. सो अलग अलग चीजें आपको अलग अलग लैंग्वेजेस अलग अलग डायलैक्ट्स अलग अलग कलोकियल यू नो लैंग्वेजेस पकड़ने का मौका मिलता है, बट वो एक डिफरेंट चीज है. डूइंग यू नो एन एंटायर फिल्म व्हिच इज जिसका मेजर पार्ट साइन लैंग्वेज के थ्रू बताया जा रहा है, आई थिंक दैट समथिंग व्हिच वाज वेरी डिफरेंट. And walk us through the most challenging part while making this movie, also implementing it. You have already told us that the script excited you pretty much. So what about the making? What was the most crucial and challenging part for you to play this character? Yeah, as I said, getting hold of the sign language, yeah, वही main सबसे ज़्यादा मुश्किल काम ही वही था. And it's not something, ऐसा नहीं कि अब हम 5 साल के और new language आपको दी जाए और आप पकड़ने की कोशिश करो और हो जाता है एकदम से. बिल्कुल. There is ये जो लर्निंग एज होती है वो नॉर्मली स्कूल कॉलेज टाइम पे होती है. इस टाइम पे नई चीजें लर्न करना बहुत मुश्किल हो जाता है. सो यू नो वंस यू क्रॉस 25-30 एंड यू आर मेड टू अनलर्न एंड लर्न थिंग्स, दैट्स नॉट रियली पॉसिबल अदरवाइज. सो ये आई थिंक बहुत चैलेंजिंग चीज थी.
Sapan, now after listening to all of that, I am pretty excited. I'm sure your fans would be excited too. When exactly is that going to be available for all of us to watch? यार मोस्ट लाइकली वी लुकिंग एट सितंबर एंड रिलीज, और इट्स समथिंग विच आई कैन नॉट राइट नाउ अनाउंस, बट इन 2-3 months मैक्स वील बी एबल टू सी इट ऑन एन ओटीटी प्लेटफॉर्म. And apart from Berlin, you have a couple of projects also coming up. So tell us a bit more about that. Which project are you most excited about apart from Berlin? यार द वंस विच आई हैव शॉट ऑलरेडी वो तो एंड ऑफ द ईयर आएंगे, ओके. जो अभी शूट किए, जो मैंने लास्ट ईयर शूट किया था, स्त्री शूट किया था नवंबर दिसंबर में, दैट्स कमिंग आउट इन अ वीक्स टाइम, एंड आई थिंक दैट इज इन अ वे इट्स यू नो वन द मोस्ट अवेटेड फिल्म ऑफ द ईयर, एंड अश्योर्ड वंस द ट्रेलर केम आउट अ लॉट ऑफ पीपल शोड यू नो दे मैसेज मी, दे शोड अ लॉट ऑफ लव टू द ट्रेलर एंड द सॉन्ग्स, एंड आई थिंक शूट करते हुए भी वो जो एक गिव एंड टेक था वो इतना करेक्ट बैठ रहा था कि पता लग रहा था दैट वी डूइंग समथिंग स्पेशल. सो आई थिंक दैट्स समथिंग विच आई थिंक द ऑडियंस एंड द मेकर्स एंड द एक्टर्स आर वेटिंग फॉर. And we have heard a little bit about Badtameez Gill also. Please tell us about the shooting. Has it wrapped up? Yes, Batamis Gill is, you know, we had total 3 schedules, one in Bareilly, one in Mumbai, and one in London. And we have wrapped up the film and we plan to release it most likely early next year, and or maybe end of the year. So I think ये जो dysfunctional families के ऊपर कहानियां होती हैं, they always normally work. And rather, I think most of the Asian families are dysfunctional families. कुछ ना कुछ उसमें हमेशा कुछ ना कुछ घरों में चला ही रहता है. सो स्पेशली वन इज पंजाबी डिसफंक्शनल फैमिली, तो वहां पे ज्यादा हलचल होती है, तो उसी हलचल को लेके ये फिल्म है. लवली. एंड अपार, अगर हम आपसे बात करें, हम कैसे नहीं बात कर सकते हैं जरूर और कुड़ियनी के बारे में. जरूर तो इज समथिंग दैट आई एम लिसनिंग ऑन लूप. दो आई एम नॉट वेरी गुड इन पंजाबी, बट आई वुड रियली लव फॉर यू टू टेल अस योर फेवरेट लिरिक फ्रॉम दैट सॉन्ग. यार आई थिंक द लूप इटसेल्फ, द यू नो बैठी कितने बदलना तो दूर होनी है ना, आई Yes, थिंक that's the only line that I understood, by the it just really you know it's a very simple thought, very organic thought which really touches you. And you're right, even if somebody doesn't understand Punjabi, उसको भी ना कहीं ये बात आधी समझ में आ जाती है और टच कर जाती है. एंड द कॉम्पोजिशन इटसेल्फ इज जस्ट सो सिंपल. You don't really have to kind of, you know, any a layman can hum it. उससे बहुत ज्यादा Definitely, आई थिंक definitely. या उससे बहुत ज्यादा सॉन्ग आपका रिलेटेबल हो जाता है. आई थिंक वन ऑफ द मेन रीजंस ही सॉन्ग ट्रेंड किया इज दैट, और अभी भी कर रहा है, इज बिकॉज द लिरिक्स एंड द कॉम्पोजिशन वॉज वेरी सिंपल एंड वेरी रिलेटेबल. एंड और जो आपने बात की मेरी फेवरेट लाइन कौन सी है, वो यही है, बैठी कितने बदलना तो दूर होनी है, मेरे वांगू भी मजबूर होनी है, सुन दी तां गल भी जरूर होनी है, सुन दी तां गल भी जरूर होनी है. सो यू नो Wow. इट्स आई थिंक व्हेनेवर यू थिंकिंग अबाउट योर लव्ड वंस, एंड मैं यहाँ पे किसी बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड या किसी स्पेसिफिक उसकी बात नहीं कर रहा हूँ. अ मेल टू अ यू नो मेल और अ फीमेल टू अ फीमेल कैन ऑल्सो डू दिस, एंड शायद कहीं दूर बैठा होगा कोई इंसान, लेकिन मेरी बात तो सुन रहा होगा. यू नो इफ यू हैव दैट बिल्कुल. कनेक्शन विद दैट पर्सन, यू जस्ट काइंड ऑफ थिंक अबाउट दैट पर्सन, एंड वहां तक बहुत बात पहुंच जाती है. सो बिल्कुल आई थिंक एंड दैट हैपेंस इन अ लॉट ऑफ रिलेशनशिप्स. सो या आई मीन इट्स थॉट, समथिंग व्हिच इज वेरी रिलेटेबल. वेरी ब्यूटीफुल थॉट. एंड व्हाट अबाउट कुड़िये नी, बिकॉज दैट्स अ बिट पेपी सॉन्ग एंड एवरीबॉडी इज ग्रूविंग ऑन इट. इट्स ट्रेंडिंग इन इंस्टाग्राम एज वेल. टेल अस अ लिटिल बिट अबाउट कुड़िये नी आल्सो. यार कुड़िया ही तो मेरे और भी ज्यादा दिल के करीब है. नॉट दैट जरूर इज नॉट स्पेशल, बट क्या होता है कि जरूर जो है वो एक किसी और का बनाया हुआ वर्ल्ड है, किसी और ने लिखा है, किसी और ने कंपोज किया है. सेवी पाजी हैज डन अ ग्रेट जॉब, एंड टचवुड वी ऑलवेज सॉर्ट ऑफ कोलैबोरेटिंग एंड इट हैज बीन अ वेरी सक्सेसफुल कोलैबोरेशन. बट व्हेन इट कम्स टू कुड़िया नहीं, इट्स अ वर्ड जो मेरे ही अंदर से निकला है, जिसको मैंने लिखा है, कंपोज किया है. सो इट ऑलवेज यू नो it's your baby in totality, so of course it'll always be more close to your heart.
एंड ऑल्सो कुड़ियनी इज अ सॉन्ग विच काइंड ऑफ गेव मी दैट रिकग्निशन एज ए म्यूजिशियन. दैट बिकम्स ऑल द मोर यू नो इमोशनल बॉन्ड जो है बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है उस गाने के साथ. सो या आई मीन आई थिंक कुड़ियनी हैज गिवन मी दैट रिकग्निशन एज ए म्यूजिशियन एज वेल. And very recently, I saw this video of an international fan of yours singing Zarur also. Did you see that video? How did you feel about it? यस आई डिड यार. आई मीन ये बहुत ही कमाल बात है कि आप रैंडमली एक इंटरनेशनल लोकेशन पे चल रहे हैं और आप कहीं और एक फ्रेंच पियानो प्लेयर आपकी धुन बजा रहा है. आई थिंक दैट्स अ पावर ऑफ म्यूजिक, दैट्स अ पावर ऑफ क्रिएटिविटी. इट इट रियली रीचेज टू प्लेसेस जहां आप सोच भी नहीं सकते हैं कि वहां तक आपकी बात पहुंच जाएगी. एंड टच वुड आई थिंक वन ऑफ द फेवरेटेस्ट डेज ऑफ माई लाइफ दैट आई कुड सी अ फ्रेंच म्यूजिशियन प्लेइंग अ हिंदी सॉन्ग एंड दैट टू माई सॉन्ग. एंड अ लिटिल बिट ऑफ क्लैरिटी हियर, थोड़ी सी अब आपके पास्ट के बारे में बात करते हैं. अपार, यू डिड लॉ राइट इफ आई एम नॉट रॉन्ग, एंड यू हैव यस प्लेड अंडर 19 क्रिकेट एज वेल. ठीक है, स्पोर्ट्स भी आपने किया, लॉ भी किया, एक्टिंग हो गया, आरजेइंग हो गया, म्यूजिक में भी आप आगे, और क्या क्या करना बाकी है जीवन में ऐसा जो आप करना? आपके साथ इंटरव्यू करना बाकी था वो कर लिया. ओ माय गॉड. ठीक है, अगर हम आरजेइंग के बारे में बात करें, वी नो हाउ ब्रिलियंट यू आर व्हेन इट कम्स टू योर ओरेटरी स्किल्स. यू हैव बीन एन आरजे. आपकी अगर वीजेइंग की भी मैं बात करूं, वेरी रिसेंटली वी लिफ्टेड द वर्ल्ड कप. डिड यू मिस प्रेजेंटिंग एट दैट डे व्हेन इंडिया लिफ्टेड द वर्ल्ड कप? यार आई मीन ऑफ कोर्स आई मिस माय रेडियो डेज अ लॉट. बट हैविंग सेड दैट जब इंडिया ने वर्ल्ड कप उठाया तब तो यार मैं मतलब यू नो आई थिंक वो देखने में ज्यादा मजा आता है देन उस दिन काम करने में. बिल्कुल बिल्कुल. वो आप मैच ज्यादा एंजॉय कर पाते हैं जिस दिन आप काम नहीं कर रहे हैं. सो क्योंकि उस दिन तो फिर काम हो जाता है. बिल्कुल. सो not that I mean I used to love my sports anchoring days as well and I have a special connect with you know sports in my life. But specifically talking about India lifting the World Cup, I think उस दिन बिना काम किए देखा तो ज्यादा मजा आया. हमने इट सर्टेनली काफी मिस किया आपको हमारी स्क्रीन्स में, बिकॉज वी ऑल्सो लव वॉचिंग यू एज द स्पोर्ट्स प्रेजेंटर. ऑल्सो थैंक यू. इन दिस डिटेल्ड कॉन्वर्सेशन, आई वुड जस्ट लाइक टू हैव अ क्विक वर्ड फ्रॉम यू अबाउट आर एथलीट्स हु आर रिप्रेजेंटिंग इंडिया एज एट पेरिस ओलंपिक्स एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. हाउ प्राउड आर यू ऑफ दोज यंग एथलीट्स हु हैव ऑलरेडी वन द मेडल, एंड वॉट वुड बी योर मैसेज फॉर देम हु आर गोइंग टू कम्पीट नेक्स्ट? Yeah, I think it's absolutely beautiful to see so many athletes participating at the Paris Olympics 2024 and now coming to the winners, especially Manu Bhaker. Two medals in, you know, shooting by her is totally unprecedented. And also there's a huge paradigm shift in how shooting is considered as a profession in our country. बहुत कम दफा पहले लोग हमारे देश से यू नो ओलंपिक्स के लिए रिप्रेजेंट करने जाते थे. या ओलंपिक्स चलो बहुत बड़ी बात हो गई. शूटिंग को लोग इतना सीरियसली लेते नहीं थे उस टाइम पहले. एंड आई थिंक द एंटायर क्रेडिट रियली गोज टू द स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री जिन्होंने अब ना ही सिर्फ क्रिकेट अब सभी स्पोर्ट्स पे काफी फोकस है. बिल्कुल. एंड पहले नहीं हुआ करता था ऐसा हमारे देश. एंड सो या आई मीन फ्रॉम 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 मनु टू स्वप्निल. आई थिंक स्वप्निल ने ब्रॉन्ज जीता इफ आई एम नॉट रॉन्ग. सो बहुत बहुत ही ज्यादा स्पेशल मोमेंट है इंडिया के लिए. एंड आई एम श्योर मूविंग फॉरवर्ड ये जो मेडल टैली है वो बढ़ती ही जाएगी यू नो एवरी ओलंपिक्स में इंडिया के लिए. बिल्कुल. एंड आप ही की फिल्म का डायलॉग है जो सभी लोग यूज कर रहे हैं, मारी छोरिया चोरों से कम है के मनु के लिए जैसे सबसे एब्सोल्युटली. ज्यादा तो वही चीज फेमस हो रही है. एंड अपार, दैट्स द एंड ऑफ एब्सोल्युटली. आर डिटेल्ड सेगमेंट. आई हैव अ वेरी क्विक रैपिड फायर राउंड व्हिच इज सॉर्ट ऑफ अ मैंडेटरी सेक्शन इन ऑल ऑफ माय इंटरव्यूज. आई हैव गॉट कपल ऑफ फन क्वेश्चंस लाइंड अप फॉर यू. लेट्स बिगिन विद दैट. आर यू रेडी? Let's go, let's go. अपार शक्ति खुराना इज बॉर्न रेडी, लेडीज एंड जेंटलमैन. सो या, आई कांट रियली डिबेट इन दैट. फर्स्ट क्वेश्चन इज, आउट ऑफ ऑल द टैलेंट्स दैट यू पजेस व्हिच आई हैव ऑलरेडी मेंशन, व्हाट वुड बी द वन दैट यू आर मोस्ट प्राउड ऑफ? I think sports would be something which really brings out the best in me. So I'm most लवली. proud of, yeah, being a sports person in the head.
एंड व्हाट इज दैट वन थिंग दैट यू मिस द मोस्ट इन योर लाइफ? यार मिस आई थिंक नाउ ऑफ लेट आई स्टॉप्ड ईटिंग टू मच ऑफ जंक फूड. अब थोड़ा कम जंक फूड खाता हूँ, पहले बहुत ज्यादा खाता था. सो द छोले भटूरे एंड द कचौड़ी एंड ऑल आई समटाइम्स मिस. समथिंग आई कैन डेफिनेटली नॉट रिलेट टू, बिकॉज वो अभी चांस आ नहीं पा रहा है मेरी लाइफ में. बट योर यार नेक्स्ट क्वेश्चन वुड बी, हाउ वुड यू डिस्क्राइब द खुराना ब्रदर्स कॉमराडी इन वन वर्ड? इन अ गुड वे इज वेरी ओल्ड स्कूल. आई कॉल इट ओल्ड स्कूल बिकॉज आई टिल डेट आई टच हिज फीट एवरी मॉर्निंग. सो इट्स अ वेरी ओल्ड स्कूल बॉन्ड. सो या ओके, वन थिंग जैसे दैट यू जैसे आर जैसे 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 राम लक्ष्मण होते थे वैसे ही है मेरी. सो या करंट, हम देखते रहते हैं, हमें तो रील से ही पता चलता है, हम तो वही देखते रहते हैं. काफी अच्छा भी लगता है देख के दैट ब्रदर्स बॉन्ड. अपार्ट थैंक फ्रॉम दैट, योर नेक्स्ट क्वेश्चन वुड बी, वन थिंग दैट यू आर करंटली ऑब्सेस्ड विद? यू. करंटली ऑब्सेस्ड विद अस द सॉन्ग आई नहीं फ्रॉम स्त्री. फ्रॉम स्त्री टू. Okay. हाँ What's या your most favorite emoji and that you use the most? You have to make the face also. Yeah, it's a hug emoji, actually. I am a very Acha. huggable person. I love hugging. So, yeah. And last but not the least, what is your life mantra or quote that you follow? Work each day of the year. That's very lovely. That was a lovely chat, Apar Shakti Khurana, ladies and gentlemen, for you. Like I said in the beginning of my interview also, naam bhari, kaam bhi bhari. All the very best for Berlin, Apar. Hope Thank you to see so much, you yeah, really, really Shakti. That's soon. so sweet. Take care, Baba. Thank you. Thank you. Bye-bye.